मशरक़ी गोदावरी जिले के गोकावरा मंडल में जंगली जानवरों का शिकार करने जा रहे नौजवानों की बंदूक से इत्तेफाकी तौर पर गोली चल गई। चौकन्ने गांव वालों ने दोनों को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। तफसीलात के मुताबिक गोकावरा मंडल के कोतापल्ली में बंदूक से इत्तेफाकी तौर पर गोली चलने का वाकया पेश आया। दो नौजवान सूरम प्लेमम प्रोजेक्ट में जंगली जानवरों का शिकार करने जा रहे थे कि उनकी बंदूक से इत्तेफाकी तौर पर गोली चल गई। गोली चलने की आवाज से चौकन्ना हुए गांव वालों ने दोनों को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने नौजवानों को अपनी तहवील में लेकर इस वाक़े की तहकीकात का आगाज किया है।